असल यूर्स मैं आपका होस्ट आपका दोस्त मोहम्मद बिलाल आप देख रहे हैं होस्टा मीडिया नाजिन आज की मेरी वीडियो का टॉपिक उन स्टूडेंट्स के लिए है जो कि मैट्रिक पास कर चुके हैं अगर कंफ्यूज़ बहुत ज़्यादा हो जाते हैं बच्चे कि आगे हम एफ एस सी प्री इंजीनियरिंग करें एफ एस सी प्री मेडिकल करें आई सी एस करें या आर्ट्स में कोई सब्जेक्ट में चॉइस करें अगर आपके मार्क्स वन हंड्रेड प्लस है ना तो मैं आपको यही रेफ़र करूँगा आप एफ एस प्री मेडिकल करें क्योंकि एफ एस प्री मेडिकल से बच्चा हर फील्ड में जा सकता है एफ एस प्री मेडिकल करके बच्चा एम बी डॉक्टर की फील्ड में भी जा सकता है एफ एस प्री मेडिकल करके बच्चा इंजीनियरिंग की किसी भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले सकता है उसके बाद एफ एस प्री मेडिकल करके बच्चा आगे आई टी में आई IC, सी की या आई की किसी भी फील्ड में जा सकता है ये होगी उन स्टूडेंट्स के लिए जिनके मार्क्स वन थाउजेंड से प्लस हैं आगे आगे प्री इंजीनियरिंग वो बच्चे जो मैथ बहुत पसंद करते हैं जो मैथ में एक्सपर्ट हैं जिनके मार्क्स नाइन हंड्रेड से प्लस हैं उन बच्चों को मैं यही रेफ़र करूँगा कि वो बच्चे जाएँ प्री इंजीनियरिंग में प्री इंजीनियरिंग से आपको ऐसा होगा कि आप आगे इंजीनियरिंग की फील्ड में इजीली एंटर हो सकते हैं आपके लिए कोई इशू नहीं होगा आपने सिंपल एफएससी प्री इंजीनियरिंग के पेपर देने हैं उसके बाद हर यूनिवर्सिटी का टेस्ट होता है वो आप टेस्ट पास करेंगे और आपका इजीली एडमिशन यूनिवर्सिटीज़ में हो जाएगा अच्छा ये हो गए इंजीनियरिंग अच्छा एफ एस प्री इंजीनियरिंग करके बच्चा आगे, आगे आई की फील्ड में भी जा सकता है उसके बाद आगे आई के बच्चों के लिए मैं यही सजेस्ट करूँगा कि ये वो बच्चे होंगे अच्छा इनका भी मेरिट बहुत आई है क्योंकि ये आईटी की फील्ड आ रही है आगे इन बच्चों के लिए ये है कि वो बस अगर आईटी में इंटरेस्ट है कंप्यूटर में इंटरेस्ट है कंप्यूटर की एबीसी जानते हैं तभी इस फील्ड में जाएं वरना इस फील्ड में ना जाएं अच्छा इस फील्ड का भी बेसिकली यही मकसद है कि आप आई करके इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले सकते हैं लेकिन अगर आपने आगे इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी में जाना है आई सी एस रखी हुई है फिर आपको आगे दोबारा कंप्यूटर कंप्यूटर की जगह आपको केमिस्ट्री का एग्ज़ाम भी देना पड़ेगा पार्ट वन का भी पार्ट टू का भी अच्छा ये तो हो गए वो बच्चे जिनके नाइन हंड्रेड से प्लस मार्क्स हैं एट हंड्रेड से प्लस मार्क्स हैं अब आगे वो बच्चे जो पढ़ाई में थोड़ा नील हैं लेकिन अगर वो काम करें वर्क करें तो बहुत अच्छा करते हैं तो उन बच्चों के लिए मैं यही सजेस्ट करूँगा तीन फील्ड्स हो रहा है ठीक है आर्ट्स को छोड़ के ये तीन फील्ड जोर हैं जिन बच्चों ने मैट्रिक पास कर लिए एम एल मेडिकल लैब टेक्नीशियन ओ ऑपरेशन थिएटर टेक्नीशियन कैटेगरी बी मेडिकल का जो आपको मिलता है मेडिकल स्टोर का ये इससे रिलेटेड है अच्छा ये ऐसी फील्ड्स हैं कि बच्चा दो साल की डिग्री दो साल इसमें लगाता है अब जब आपके दो साल लग गए ओ में एम में कैटेगरी बी में तो बच्चा ये हॉस्पिटल से भी हो जाती है और प्राइवेट भी होती है ठीक है इससे आपको ये बेनिफिट होता है इससे आपको एफ एस सी अगर एफ एस सी प्री मेडिकल के इक्वल आपको डिग्री मिलती है डिग्री नोट आप एडमिशन ले सकते हो आगे ठीक है ओनली डिग्री डिग्री मिल जाएगी आप आगे किसी भी हॉस्पिटल में जाके अपना वर्क स्टार्ट कर सकते हैं मैस मै डैट अगर आप मेडिकल ओ टी टी में गए हैं तो आप ऑपरेशन थिएटर में डायरेक्ट अपनी सी वी ले जाएँ अपने डॉक्यूमेंट्स ले जाए साथ और आप ईजीली उसमें जाके अपना वर्क स्टार्ट कर सकते हैं इसके बाद आ गई एम मेडिकल लैब टेक्नीशियन इसमें लैब्स का वर्क आ जाता है मीन के जो भी हमारे टेस्ट वगैरह होते हैं जैसे हाइपाटाइट टेस्ट का हो गया दूसरे ब्लड टेस्ट हो गए ऑल टेस्ट जितने भी हमारे हैं वो सारे आ जाते हैं एम की फील्ड में ये भी बच्चा इजीली कर सकता है इससे आपको ये भी बेनिफिट होता है आप अपना वर्क भी स्टार्ट कर सकते हैं अच्छा एम भी हो गया ओ भी हो गया कैटेगरी बी कैटेगरी बी ये है कि आप अपना मेडिकल स्टोर ओपन कर सकते हैं कैटेगरी बी में आपको लाइसेंस दे दिया जाता है लेकिन ये कैटेगरी बी ओनली फॉर कि आप जिसमें नशावर ना शामिल हो वही होती हैं बिल्कुल नॉर्मल सी पेनाडोल वगैरह हो गया पेन किलर्स हो गए थोड़ी सी बस ये इसके अलावा आपको उसे और कोई लाइसेंस नहीं दिया जाता ये मेरी ये एम एल टी ओ टी टी कैटेगरी बी ये तीनों फील्ड उन बच्चों के लिए जिनके एट हंड्रेड से कम मार्क्स हैं अच्छा अब आपको एडमिशन कैसे मिलेगा ये एडमिशन हॉस्पिटल्स में भी ओपन होते हैं गवर्नमेंट की तरफ से ठीक है वो मैं इंशाल्लाह आपको अपनी वीडियो में बता दूंगा इसके बाद आ जाता है प्राइवेट प्राइवेट बहुत से ऐसे इंस्टीट्यूट हैं जो ये तीनों करवा रहे हैं एम एल टी हो गया ओ टी टी हो गया कैटेगरी बी हो गया मेरे पास हैं कॉलेज हैं अकेडमीज़ हैं जो कि ये करवा रही हैं और मीनस के फ़ी में, में डिस्काउंट भी है मेरे पास तो बात आ गई प्राइवेट गवर्नमेंट में तो आपको डेली जाना पड़ेगा मीनस के मंडे से लेके फ्राइडे तक आपका फ़र्क होगा लेकिन प्राइवेट कुछ ऐसे हैं जो कि आपको वीकेंड पे बुलाते हैं मीन डैट अगर आप इसके साथ साथ जैसे आप स्टडी कर रहे हैं या कोई और काम कर रहे हैं उसके साथ साथ आप पार्ट टाइम में ये स्टडी करना चाहते हैं तो मैं सजेस्ट करूँगा प्राइवेट प्राइवेट एक ऐसा इंस्टीट्यूट है इंफॉमेटिक्स इंस्टीट्यूट है जो मेरे साथ है मेरे रेफरेंस में है वो आपको करवा रहा है सैटरडे संडे ठीक है इससे आपको ये बेनिफिट होगा कि आप लोगों को इजीली एडमिशन भी मिल जाएगा वीकेंड पे क्लासेस होंगी ये है शाहरा के इलाके में अगर और भी कोई होगा मैं आपको रेफ़र कर दूँगा ठीक है मेरा कॉन्टैक्ट नंबर नीचे लाइन में दिया जा रहा है जो लिस्ट चल रही है नीचे उसमें मेरा नंबर दिया जा रहा है उसके साथ साथ अगर आपको एडमिशन में किसी भी कॉलेज में दिक्कत हो रही है या किसी भी चीज़ में आप इंफॉर्मेशन चाहते हैं इसी कॉन्टेक्ट नंबर पर रबता करें इन मैं आपकी मदद करूँगा और दुआ में याद रखिएगा अल्लाह हाफिज़